हेलो गाइस, देखिए सर्वर में हार्ड डिस्क कैसे लगाया जाता है, तो आपको मैं दिखा देता हूँ। इसको गाइस बराबर से बैठालना होता है। इधर से लगेगा शायद। कहते एलपी के कहते 600 वाले पाकि पीस है। हाँ, देखिए 5 गाइस पीस है। आराम से चला जाएगा हमारे पास और उसके बाद यहाँ से ऐसे बैठ जाएगा। 5 तो अब हाँ। दूसरी हार्ड डिस्क ठीक, वो वाला नहीं है हमारे पास। बन रहा है कि नहीं? भाई स्काई ब्लू वाला तार कहाँ गया? उसमें वाला स्काई ब्लू एंजिला भाई, स्काई ब्लू वाला तार कौन कहाँ गया? इसमें नहीं है। हाँ सुनो भाई, लग गया। इधर तो देख। 5 1 2 3 4 5। सुनो, ऐसा वाला बाकी का कवर ढक दो। स्काई ब्लू कलर का होगा जो छोटा वाला बोल भी। देख सकते हैं गाइस, ये हमारा ये देख लीजिए, इसका देख सकते हैं, इसका सीरियल नंबर, मॉडल नंबर, ये हमारा ये वाला सर्वर है और इसका सीरियल नंबर भी देख सकते हैं आप। HP का है। अभी हमने नया बॉक्स ही खोला है, तो हमें 5 हार्ड डिस्क लगानी थी, तो हमने लगा दिया है ऑलरेडी।